जब कोई सांप आपका पीछे पड़ जाए तो आप अपने शरीर का एक कपड़ा उतार करके रास्ते में डाल दीजिए। वह कपड़े की गंध को लेकर के वो आपका पीछा कर रहा है। वो कपड़े में ही इतना ज़्यादा विषय हो जाएगा कि कपड़े के टुकड़े टुकड़े कर देगा। मधुमक्खियाँ वगैरह हैं, ऐसे ही कपड़ा फेंक दीजिए कोई आपके शरीर का स्पर्श किया हुआ। कुत्ता जो होता है, कुत्ता कभी पीछा कर रहा हो, आपके शरीर का स्पर्श किया हुआ एक कपड़ा फेंक दीजिए, वो कपड़े के टुकड़े टुकड़े कर देगा। ये शिकारी दुष्ट लोगों की नीति है।